हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप अच्छे ही होंगे। फ्रेंड्स, आज हमारे पास में ये लोएड का इन्वर्टर एसी का पीसीबी आया हुआ था और ये हम बना चुके हैं। अब ये रनिंग कंडीशन में है। ये हम इसका कंप्रेसर चला दिए हैं। कंप्रेसर इसका फ्रेंड चल नहीं रहा था, उसकी वजह थी ये सेंसर। ये एक सेंसर इसका फॉल्टी था। ये सेंसर जो है हमें चेंज कर दिए हैं और आप देख सकते हैं इसका इंडोर और आउटडोर मोटर चल रहा है। इसमें डीसी मोटर इंडोर पे है और एसी मोटर आउटडोर में है। अब ये ओके स्मूथली रन कर गया है। फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट करके बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।